हेलो फ्रेंड्स, आई एम अप्रति। वेलकम बैक टू आवर चैनल प्लांट्स स्पेस। बेला में और मोगरा में डिफरेंस होता है, लेकिन दोनों के ही फूलों में काफ़ी खुशबू आती है। ये जो प्लांट आप देख रहे हैं ये बेला का है और ये फूल भी बेला का ही है। और सेकंड प्लांट जो आप देख रहे हैं ये मोगरा है, जिसमें भी बहुत ज़्यादा खुशबू आती है और इस तरह के गुच्छे में फूल खिलते हैं। तो इस पर एक वीडियो हम पहले शेयर कर चुके हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप वीडियो ज़रूर चेक कीजिए, डिटेल में वीडियो शेयर किया हुआ है। थैंक यू।